الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد کل میں نے ذکر کیا تھا کہ انسان پر مختلف حالات آتے رہتے ہیں اور ان مختلف حالات میں انسان کو ہر حال کا حق ادا کرنا چاہیے. ایک حال انسان کا اللہ کے ساتھ ہے, ایک حال انسان کا اپنے رشتہ داروں, اپنے بھائی بہنوں اور اپنے والدین کے ساتھ میں, ایک حال اس کا اساتذہ کے ساتھ میں, ایک حال اپنے چھوٹوں کے ساتھ میں, ایک حال غیروں کے ساتھ میں. مختلف لوگ ہیں, مختلف حالات ہیں, مختلف تعلقات ہیں, ہر ایک کا حق ادا کرنے کی کوشش ہونی چاہیے. سب سے بڑا حق تو اللہ کا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا, ہماری تربیت کی, ہمارے رزق کا, ہماری ضروریات کا, ہماری سہولیات کا انتظام فرماتا ہے. کھانا ملتا ہے, پینے کو ملتا ہے, ضرورت کی تمام چیزیں روزانہ مہیا ہوتی رہتی ہیں. یہ اللہ کی کتنی بڑی عنایات ہیں, کتنی بڑی نعمتیں ہیں جو انسان کی طرف دن رات برابر متوجہ ہیں. تو سب سے بڑا حق تو اللہ کا ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ادا کرے. اللہ کا کیا حق ہے؟ اللہ کا حق یہ ہے کہ اللہ کی وحدانیت کو مانے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے, اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری کرے تمام معاملات میں, اور پھر اللہ سے محبت رکھے, اللہ کا خوف کرے, اللہ کی عظمت اور جلالت کا لحاظ کرے. یہ ساری چیزیں اللہ کا حق ہیں. اگر ایک انسان اللہ سے ایسے تعلق نہیں رکھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہے, نہ اللہ کی عظمت اس کے دل میں ہے, نہ اللہ کی محبت اس کے دل میں ہے, نہ اللہ کا خوف اس کے دل میں ہے. یہ آدمی بس آدمی جو ہے ظاہر کے اعتبار سے ہے, ورنہ حقیقت میں دیکھے تو وہ کیا آدمی ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت نہ ہو, اللہ تعالیٰ کا خوف نہ ہو, اس کے دل میں تقویٰ نہ ہو, طہارت نہ ہو. اس میں اور جانور میں کیا فرق ہو؟ بلکہ جانور بھی اللہ کو جانتا ہے, اللہ کو مانتا ہے اور اللہ سے خوف بھی کھاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت بھی رکھتا ہے. جانوروں میں بھی یہ صفات ہوتی ہیں, لیکن انسان اس سے عاری ہو جائے, خالی ہو جائے تو وہ کیا انسان ہے؟ اس لیے اس بات کی بڑی شدید ضرورت ہوتی ہے کہ انسان اللہ کا حق ادا کرے, اللہ سے تعلق پیدا کرے. عام طور پر ایسا حال ہے کہ مسلمان مسلمان کہلانے کو تو پتہ نہیں کتنی بڑی مخلوق ہے دنیا میں. دیکھو کہاں سے کہاں تک مسلمان ہیں, لیکن کیسے مسلمان جن کے دلوں میں اللہ کی محبت ہی نہیں. اتنی محبت جتنی محبت چیزوں سے ہے, جتنی محبت مال دولت سے ہے, جتنی محبت والدین سے ہے یا رشتہ داروں سے ہے, اتنی محبت بھی اللہ کے دل میں نہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ محبت ہی نہیں ہے, ہر مومن اللہ سے محبت کرتا ہے, لیکن اللہ کا مطالبہ ہے شدید محبت. صرف محبت کافی نہیں ہے,
जो भी मुसलमान होता है उसके दिल में अल्लाह की थोड़ी बहुत मोहब्बत तो होती ही है, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो ईमान रखने वाले बंदे हैं वो अल्लाह से शदीद और मदीद मोहब्बत रखते हैं, बड़ी सख्त शदीद मामूली दर्जे की मोहब्बत है। यह है मोमिन बंदों का किरदार। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने अगरचे एक जुमला खबरिया इरशाद फरमाया है, जुमला खबरिया आप लोग पढ़ते हैं, जुमला इंशाइया और जुमला खबरिया, यह भी जुमला खबरिया है। वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो लोग ईमान रखते हैं वो अल्लाह से शदीद मोहब्बत रखते हैं। एक रिपोर्ट दी है अल्लाह ने, खबर दी है अल्लाह ने, लेकिन खबर मकसूद नहीं है। हर खबर के पीछे इंशा मकसूद होती है। अल्लाह ने कहा वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह बताना चाहते हैं कि अगर तुम वाकई ईमान वाले बंदे हो तो फिर मेरे से शदीद मोहब्बत रखो। इसलिए कि मोमिन बंदे ऐसे ही होते हैं कि वो अल्लाह से शदीद मोहब्बत रखते हैं। अगर तुमको भी दावा है ईमान का, अगर तुमको दावा है इस बात का कि मैं अल्लाह को मानता हूं, रसूल को मानता हूं, आखिरत को मानता हूं, तो फिर तुम्हारा भी यही किरदार होना चाहिए, तुम्हारी भी यही सिफत होनी चाहिए कि तुम अल्लाह से शदीद मोहब्बत रखो। अगर शदीद मोहब्बत नहीं है, बस यूं ही मोहब्बत है, तो फिर वो मोहब्बत काफी नहीं, अल्लाह ताला से बेपनाह मोहब्बत होना चाहिए। एक और जगह कुरान करीम के अंदर आया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और इसके अंदर वईद है अल्लाह से शदीद मोहब्बत ना रखने पर, मोहब्बत नहीं शदीद मोहब्बत, तमाम चीजों से ज्यादा मोहब्बत अगर किसी के अंदर नहीं है तो अल्लाह तबारक व ताला उसके ऊपर वईद बयान कर रहे हैं। फरमाते हैं कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौन कसादहा व मसाकिन तरज़ौनहा, ये सब चीजें, अगर तुम्हारे मां बाप, तुम्हारी औलाद, तुम्हारे भाई बहन, तुम्हारी बीवियां और तुम्हारा माल, तुम्हारी तिजारतें, तुम्हारे मकानात, ये सब चीजें अगर तुमको अहब हैं, क्या है अहब, अहब के माने क्या, ज्यादा पसंद है, इन चीजों की तुम्हारे अंदर ज्यादा मोहब्बत है, मां बाप की मोहब्बत ज्यादा है, रिश्तेदारों की मोहब्बत ज्यादा है, भाई बहनों की मोहब्बत ज्यादा है, माल दौलत की मोहब्बत ज्यादा है, मकानात दुकानों की मोहब्बत ज्यादा है, तिजारत की मोहब्बत ज्यादा है, अल्लाह कहते हैं अगर ये चीजें तुम्हें इन महबूब है, ज्यादा महबूब है, अहब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि फतरब्बसु हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिहि, अगर ये चीजें तुम्हें अल्लाह से ज्यादा प्यारी हैं, अल्लाह के रसूल से ज्यादा प्यारी हैं, अल्लाह के रास्ते में जिहाद से ज्यादा प्यारी हैं, फतरब्बसु, तो इंतजार करो, किस बात का इंतजार, हत्ता याती अल्लाहु बिअम्री, यहां तक कि अल्लाह अपना हुक्म लाए। उलमा इसकी तफसीर में बयान करते हैं यह मतलब है कि अल्लाह अपना अजाब ले आए, कितनी बड़ी धमकी है, और यह धमकी किस बात पर है, अल्लाह के अहब ना रखने पर, अल्लाह को ज्यादा ना चाहने पर। अब देखो इसमें सिर्फ मोहब्बत रख लेना काफी नहीं है अल्लाह से, अल्लाह का मुतालबा है इन सब चीजों से ज्यादा मेरी मोहब्बत तुम्हारे दिल में होनी चाहिए, मां बाप से भी ज्यादा हो, बीवी बच्चों से ज्यादा हो, रिश्तेदारों से ज्यादा हो, माल दौलत से ज्यादा हो, तिजारतों से ज्यादा हो, मकानात से ज्यादा हो, इन सब चीजों की मोहब्बत से ज्यादा मोहब्बत अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की हो।
ऐसी अगर मोहब्बत है, ये मतलूब है और इसका अल्लाह की तरफ से हुक्म है, अगर ऐसी मोहब्बत अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से नहीं है, अल्लाह कहते फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाह बिअम्री, इंतजार करो अल्लाह के अजाब का। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह का मकूला मैंने किसी वक्त पढ़ा था इसी आयत की तफसीर के सिलसिले में, कि उन्होंने फरमाया कि कुरान करीम में इस आयत से ज्यादा सख्त कोई आयत नहीं। इमाम शाफई कहते हैं कुरान करीम में इस आयत से ज्यादा सख्त कोई आयत नहीं, इसलिए कि इसके अंदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ज्यादा मोहब्बत न रखने पर अल्लाह ने बहुत ही सख्त धमकी दी है कि दुनिया ही में तुम्हारे ऊपर अजाब आ सकता है, हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिही। तो मालूम हुआ भाई, अल्लाह ताला से मोहब्बत रखना चाहिए और जैसे अल्लाह से मोहब्बत रखना है अल्लाह का खौफ भी रखना है, दोनों साथ साथ चलते हैं। एक तरफ अल्लाह की मोहब्बत हो, शदीद मोहब्बत, शदीद मोहब्बत जब होती है अल्लाह से तो आदमी नमाजों में कोताही नहीं कर सकता, जिक्र अज़कार में पीछे नहीं रह सकता, नाफरमानी में आगे नहीं बढ़ सकता, इसे कि अल्लाह से मोहब्बत है तो वो नाफरमानी कैसे करेगा, अल्लाह से मोहब्बत है तो तहज्जुद कैसे छोड़ देगा, अल्लाह से मोहब्बत है तो जिक्र में सुस्ती कैसे करेगा, इसलिए कि अंदर ही से अल्लाह की मोहब्बत उसको उकसाएगी, जज्बा पैदा करेगी कि भाई कहां सो रहा है उठ जा, अल्लाह की मोहब्बत का दावा और फिर सो गया। एक बुजुर्ग का किस्सा लिखा है कि उनके पास उनके एक मुरीद आए और आकर उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह ताला से बेपनाह मोहब्बत रखता हूं, अल्लाह की मोहब्बत में बड़ा बेचैन रहता हूं, कभी कभी नींद ही नहीं आती। वाकई जिसे अल्लाह की मोहब्बत होती है तो यही उसका हाल होता है। वो कहने लगा कि हजरत मेरा हाल तो यह है और मेरी ख्वाहिश है कि मैं अल्लाह की जियारत करूं, अल्लाह का दीदार करूं, इसलिए कि मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत और चाहत इस दर्जे की है कि इसके बगैर तो मुझे करार नहीं आएगा, लिहाजा मुझे कोई ऐसा नुस्खा दीजिए कि अल्लाह की जियारत ख्वाब में हो जाए। ख्वाब में कोई बंदा अल्लाह को देख सकता है कि नहीं देख सकता, एक मसला है इख्तिलाफी है, लेकिन जुम्हूर उलमा के नजदीक देख सकता है। हदीस में भी आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रायतु रब्बी फी अहसनी सूरा, मैंने मेरे परवरदिगार को एक बेहतरीन शक्ल में देखा। ये ख्वाब का वाकया बयान किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम अहमद के बारे में मशहूर है कि इमाम अहमद बिन हम्बल को अल्लाह की जियारत हुई, उन्होंने अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह मैं आपका कुर्ब ज्यादा से ज्यादा चाहता हूं, इसका क्या तरीका है। अल्लाह ताला ने ख्वाब ही के अंदर उनको बताया कि अगर तुम मेरा कुर्ब चाहते हो तो कुरान पाक की तिलावत कसरत से करो। उन्होंने कहा समझकर या बगैर समझे, अल्लाह ने कहा समझकर करो या बगैर समझे करो, हर सूरत में मेरा कुर्ब मिले। उलमा के दरमियान में वाकया बहुत मशहूर है, किताबों के अंदर लिखा हुआ है, और भी बहुत सारे बुजुर्गों को यह बात नसीब हुई है कि उन्होंने अल्लाह ताला की जियारत की, दीदार किया ख्वाब के अंदर। हां, दुनिया में अपनी इन आंखों के साथ बेदारी में अल्लाह की जियारत नहीं हो सकती। आपको मालूम है कि हजरत सैयदना मूसा अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की थी रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, ऐ अल्लाह मुझे अपने आप को दिखा दीजिए, मैं आपको देखना चाहता हूं। अल्लाह ताला ने कहा लन तरानी, तुम हरगिज हरगिज मुझे देख नहीं सकते। तो इस दुनिया में इन आंखों के साथ बेदारी के आलम के अंदर अल्लाह की जियारत नहीं हो सकती, लेकिन कयामत में होगी।
इसलिए कि वो दुनिया नहीं है, वो तो आलम आखिरत में पहुंच जाएगी। लेकिन ख्वाब के अंदर अल्लाह को देखना जुम्हूर उलमा के नजदीक दुरुस्त है और ऐसा होता है। तो मैं कह रहा था कि वो आदमी कहने लगा कि मुझे ऐसा नुस्खा दीजिए कि मैं अल्लाह की जियारत करूं। तो उन बुजुर्ग ने बड़ा अजीब नुस्खा बताया। उन्हें नुस्खा ये बताया कि ऐसा करो कि आज रात ईशा के वक्त ईशा की नमाज पढ़े बगैर सो जाओ। आज रात ईशा के वक्त ईशा की नमाज पढ़े बगैर सो जाओ तो मैं अल्लाह की जियारत हो जाए। अब वो बेचारा शायद सोच रहा होगा मैंने सवाल ही क्यों किया खामखा, ऐसा कड़ा नुस्खा है तो कड़ा भी है कड़वा भी है। आप कहेंगे कड़वा कैसा, ये तो बड़ा अच्छा है लजीज, नमाज छोड़ के सो। नमाज छोड़ना तो हमारे लिए बड़ा लजीज मसला है और आप कह रहे हैं कि कड़वा है। अरे जो अल्लाह वाले होते हैं, जिनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत होती है, उनको नमाज पढ़ना दुनिया की हजार लज्जतों के सामने जो है वो बड़ी भारी लज्जत होती है। और कोई नेकी का छोड़ देना, नमाज का छोड़ देना, जिक्र को भूल जाना, ये उनके नजदीक बहुत कड़वा घूंट होता है। इस पर मुझे एक और किस्सा याद आ गया दरमियान में। एक बार एक आदमी अफ्यून खरीदने के लिए गया, किसी जरूरत से गया होगा। अफ्यून वाले को जाकर कहा कि भाई अफ्यून चाहिए। कौन सा? कहा कि जो सबसे टॉप हो देना, जो सबसे बेहतरीन है, अच्छी क्वालिटी का है वो देना। उसने कहा देखो ये, उसने उठा के ऐसा चखा और कहा नहीं इससे भी ज्यादा कड़वा चाहिए। उसने और एक क्वालिटी दिखाई, उसको भी जरा चखा और फिर कहने लगा नहीं इससे भी कड़वा चाहिए। फिर तीसरी क्वालिटी दिखाई तो उसने उसको भी चखा और कहा नहीं नहीं इससे भी कड़वा दो। उसने कहा मियां इससे कड़वा हमारे पास नहीं है, इससे कड़वा तो अल्लाह का नाम है। उसने कहा इससे कड़वा हमारे पास में नहीं है, इससे कड़वा तो अल्लाह का नाम है। खैर उसने कहा यह सुन लिया आ गया, लेकिन यह वाकया लोगों में मशहूर हो गया और लोग कहने लगे कह रहे ये तो काफिर हो गया, ये कहने वाला अल्लाह के नाम को कड़वा कह रहा है और सबसे कड़वा कह रहा है और कहता है कि सबसे कड़वा तो अल्लाह का नाम है। अब लोगों में जो है बहस मुबाहसा शुरू हो गया तो लोगों ने कहा कि भाई इस मसले को उलमा से हल करो। कई उलमा से पूछा तो कुछ उलमा ने देखा और देखते ही कहा हाँ हाँ वो काफिर हो गया, उसको तशदीद ईमान करना चाहिए। लेकिन एक बहुत मंझे हुए हकायक पर नजर रखने वाले, बड़ी ऊंची सोच रखने वाले, ऐसे एक मुफ्ती के सामने भी वो फतवा पेश किया गया इस्तिफ्ता। उन्होंने पढ़ने के बाद में कहा ये तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा अल्लाह वाला है, ऐसा लगता है कि तो ये बहुत बड़ा अल्लाह वाला है। फिर उन्होंने फतवा लिखा इस जुमले से उस आदमी का काफिर होना तो बहुत दूर की बात है, इससे तो ये साबित होता है कि वो अल्लाह वाला है, अल्लाह के नाम का मजा जानता है, अल्लाह के नाम की लज्जत जानता है। इसलिए कि यहां कड़वा जो बोला जा रहा है वो बमाने लजीज है। जब उसने कहा ना चक्कर इससे कड़वा दो, क्या मतलब इससे ज्यादा आला क्वालिटी चाहिए। उसने कहा ये लो, क्या उसको भी चक्कर, क्या नहीं इससे भी कड़वा दो, यानी कड़वा क्या मतलब उसको उसी में लज्जत आती है, जितना कड़वा उतना लजीज। इसलिए उसने कहा इससे कड़वा तो अल्लाह का नाम है, यानी क्या ये खाता बैठा है चल अल्लाह का नाम ले, उसमें जो मजा और लुत्फ आएगा तुझे किस में आएगा। तो उन बुजुर्ग ने कहा कि इससे तो उसका ईमान और कामिलुल ईमान होना साबित होता है।
तो खैर ये बता रहा था कि देखो ऐसा है ये ऐसे ही कड़वा समझो। अब वो गया बेचारा, जाने के बाद में शशोपन में मुब्तला हो गया, नमाज छोड़ू कि ना छोड़ू। एक तरफ जी ये कहता है कि हजरत ने कह दिया है नमाज छोड़ो और अल्लाह की जियारत होगी और अल्लाह का इश्क है, अल्लाह की मोहब्बत है और इसलिए छोड़ के इसको जाना चाहिए ताकि अल्लाह की जियारत हो जाए। लेकिन फिर ये ख्याल आता है कि नमाज इतनी अहम इबादत, अल्लाह की तरफ से फर्ज, इस फर्ज को छोड़ के कैसा सो जाऊं, कयामत में क्या जवाब दूंगा। ये भी एक तरफ, यहां तक कि बेचारा बहुत देर तक सोचता रहा सोचता रहा। जमात तो छूटी गई सोचने में, जमात में शामिल नहीं हुआ। फिर बहुत देर के बाद सोचा कि नहीं भाई, पढ़ ही लेना चाहिए, फर्ज कम से कम पढ़ लेना चाहिए। चुना जो उसके बाद फर्ज नमाज अदा कर ली और सुन्नत को छोड़कर सो गया। जब सोया तो ख्वाब के अंदर देखा कि जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और उससे कहते हैं अरे हमसे मोहब्बत का दावा और सुन्नत छोड़ के सो गया, यही है मोहब्बत? क्या इसी का नाम मोहब्बत है कि सुन्नतों को तर्क कर दो, सुन्नतों को छोड़ दो? वो बेचारा घबराया उठा। उठने के बाद वक्त तो था ही अभी, इसलिए कि अभी सोया था, पूरी रात वक्त है, इसलिए फौरन सुन्नतें अदा किया। उसके बाद जो परेशानी दिल में हो रही थी उसका इजहार किससे करता, वो अपने शेख के पास में पहुंचा कि हजरत आज तो ऐसा ऐसा वाकया हो गया। उन्होंने कहा तुमने फर्ज क्यों छोड़ी नहीं, फर्ज भी छोड़ के सोते? उसने कहा हजरत कैसे छोड़ता, मेरा जी तो चाहा ही नहीं, कुछ तो ये कह रहा था दिल कि छोड़ दूं, लेकिन दूसरी तरफ ये ख्याल आ रहा था इतना अहम तरीन फरीजा कैसे छोड़ के दूं, इसलिए बहरहाल मैंने पढ़ ही नहीं सुन्नत छोड़ दी। उन्होंने कहा कि अगर तू तो फर्ज छोड़ के सोता तो अल्लाह आकर तुझको उठा ले और अल्लाह की जियारत हो जाती। इतनी चाहत वाला बंदा, ऐसी मोहब्बत करने वाला बंदा अगर नमाज छोड़ के सोया, अल्लाह आकर उसको उठाते और कहते कि मियां क्यों सो रहे, उठो हमारी इबादत करो, नमाज पढ़ो। तो उन्होंने कहा मैंने इसीलिए कहा था नमाज छोड़ के सो जाओ, देखो तुमने सुन्नत छोड़ी तो अल्लाह के नबी ने आगे उठाया और अगर फर्ज छोड़ के सो जाते तो अल्लाह खुद तुमको आके उठाते और तुम बेदार भी हो जाते और नमाज भी तुम्हारी वक्त पे अदा हो जाती। फर्ज छूटने का सवाल भी नहीं था। इस तरीके पर जो है दोनों बातें तुमको हासिल हो जाती, यानी फर्ज नमाज अपनी जगह वक्त पे हो भी जाती और फिर दूसरी बात यह कि अल्लाह की जियारत हो जाती। ये कह रहा हूं ऐसे बंदे भी होते हैं अल्लाह ताला के इश्क में मोहब्बत में जिंदगी गुजारते हैं। तो ये कहना है कि अल्लाह की मोहब्बत अपने दिलों में पैदा करने की खूब खूब जिद्दोजहद और कोशिश होनी चाहिए, खास तौर पर उलमा के लिए, खास तौर पर तलबा के लिए। हजरत मौलाना अहमद साहब प्रतापगढ़ी रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक शेर है कि उन्होंने कहा दारुल उलूम दिल के पिघलने का नाम है, दारुल उलूम रूह के जलने का नाम है। दारुल उलूम किसे कहते हैं, मदरसा किसे कहते हैं? मदरसा कहते हैं उस जगह को जहां अल्लाह के इश्क की भट्टी लगी हो और अल्लाह के इश्क की भट्टी में लोग जल रहे हो, उनकी रूह जल रही हो, उनके दिल पिघल रहे हो, ऐसे ऐसे मकाम का नाम है दरअसल दारुल उलूम। लिहाजा पढ़ने का पढ़ाने का जितना सिलसिला है उसका असल मकसूद यही है कि हमारे दिलों में अल्लाह ताला की मोहब्बत आ जाए। मोहब्बत आ जाएगी तो और बहुत सारी चीजें उसके साथ साथ दाखिल हो जाएगी। ये कहने से मकसूद मेरा यह है कि अल्लाह का हक अदा करना है, उसके लिए एक बात अर्ज की, वो क्या है? अल्लाह ताला का इश्क। इश्क के लफ्ज को हमारे उलमा अच्छा नहीं समझते, इसलिए कि जरा बाजारी लफ्ज है, उसकी जगह शदीद मोहब्बत। अल्लाह ने इसी को इस्तेमाल किया वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह से शदीद मोहब्बत रखते हैं। इश्क भी दरअसल अरबी का लफ्ज ही है लेकिन अल्लाह ने उसे इस्तेमाल नहीं किया,
उसके बजाय अशद्दे मोहब्बत का लफ्ज इस्तेमाल किया, इसलिए उलमा इसे पसंद करते हैं। बहरहाल वो लफ्ज बोलने तो गलत तो नहीं कह सकते, इसलिए बहुत सारे अकाबरीन के यहां ये लफ्ज भी इस्तेमाल हो जाता है और किताबों के अंदर इस्तेमाल किया गया है। तो इसलिए भाई कोशिश करो कि अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिलों में शदीद से शदीद पैदा हो जाए। कैसा मोहब्बत करें, कैसे मोहब्बत पैदा करेंगे? कुल्हाड़ी ले लेंगे, खुदाई करेंगे, क्या करेंगे? एक टॉपिक है, इंशाल्लाह इसके ऊपर फिर मौका होगा तो अर्ज किया जाएगा, बताएंगे आपको कि अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने का तरीका क्या है। अल्लाह हम सबको हिदायत व तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।